हेलो दोस्तों, मैं DRS धर्मेंद्र कुशवाहा अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम आज आपको कुछ मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं जो आपके रेगुलर यूज में आते रहते हैं। दोस्तों, हम आज आपको जो ये मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं, ये सर्दी जुकाम बुखार खांसी सर दर्द बुखार में ये काम आने वाली सारी मेडिसिन है। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे इसको यूज कैसे करना है, फिर इसका डोज क्या है। तो दोस्तों, ये लिवोसिट्राजिन टैबलेट है जो आपकी इचिंग के काम में आता है, यानी ज़्यादा आपको खुजली हो रही तो उसमें आप ये टैबलेट ले सकते हैं। और ये जो टैबलेट है अपना बोमिकाइंड यानी वोमिटिंग उल्टी की है। ऑन्डाइसेस्ट्रोन ओरली डिसइंटीग्रेटिंग 4 mg की टैबलेट आती है। ये नाम इसमें कॉम्बिनेशन देख लीजिए, आप कहीं भी कोई भी मेडिकल स्टोर में ये ले सकते हैं। और ये एंटीबायोटिक की टैबलेट है, एमोक्सिसिलिन कैप्सूल 500 mg की, जो ये भी आपको मेडिकल स्टोर में कॉम्बिनेशन से ये कहीं भी आप ले सकते हैं इसको भी। और ये 250 mg की है। ये डेक्सामेथासोन सोडियम फास्फेट इंजेक्शन है, जो आप इसको सर दर्द बुखार खांसी सर्दी जुकाम इसमें भी आप ये इंजेक्शन ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर से सलाह लेने के बाद। आपने से यूज ना करें ये इंजेक्शन। और इसमें ये डबल कोटेड की टैबलेट है। ये चारों टैबलेट एक ही चीज़ है। इसमें नीमोसिलाइट पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन का है। ये आपको कलर अलग अलग दिख रहा है, बट उससे लेना नहीं है। ये जो है तो नीमोसिलाइट पैरासीटामोल टैबलेट है, ये आपको दिखा दे रहे हैं। ये एक ही कॉम्बिनेशन की सारी टैबलेट हैं। ये आपको हर मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। अगर आपको सर्दी जुकाम बुखार खांसी चल रही तो ये सारी टैबलेट्स आप ले सकते हैं। आपको ये लेना कैसे है टैबलेट, तो सुबह शाम, ये भी सुबह शाम, और ये तो दोनों एक ही है। तो ये तो आप अगर आपका एज 20 तक है तो आप ये कैप्सूल ले सकते हैं। अगर 20 से ऊपर है तो ये 500 mg की कैप्सूल ले सकते हैं। और ये इंजेक्शन 1 ml का है। और अगर आपको उल्टी हो रही हो तो ये टैबलेट आप ले सकते हैं, बोमिकाइंड 4 mg की। ओके दोस्तों, अगर मेरा यूट्यूब चैनल आपको अच्छा लगा, मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो मेरे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और शेयर करें, ताकि दूसरे लोगों तक ये मेरा वीडियो पहुंच सके। ओके दोस्तों, धन्यवाद। और बिना डॉक्टर के सलाह की ये दवा आप ना लें। धन्यवाद।